أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. محترم بھائیو، دوست بزرگو، یہ سورہ قریش کا درس ہے. اس سورت میں قبیلہ قریش پر اللہ جل شانہ نے جو احسانات فرمائے تھے، ان احسانات کو ذکر کر کے انہیں اصل مقصد پر کھڑا ہونے کی دعوت اور ترغیب دی جا رہی ہے، اس کو ذکر کیا ہے. لیکن اس کو صحیح طور پر سمجھنے کے لیے ہمیں اس سورت کا پس منظر یا بیک گراؤنڈ کہہ سکتے جسے، وہ سمجھنا ہوگا. قبیلہ قریش ہے کیا؟ ہم نے یہ تو سن رکھا ہے کہ قریش کا قبیلہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قبیلہ کہا جاتا ہے، اور یہ مکے میں سب سے بڑا قبیلہ کہا جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیڑھی میں اوپر 13ویں نمبر پر جو دادا تھے، ان کی اولاد کو قریش کہا جاتا ہے. آپ کے سلسلہ نسب میں، جیسا کہ ہم سنتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر. فہر سے قریش شروع ہوتا ہے، یعنی مالک بن نظر کی اولاد، فہر کے جو والد تھے مالک، ان کی اولاد قریش کہی جاتی ہے. اور قریش اس لیے کہا جاتا تھا، انہیں مفسرین نے اس کو ذکر کیا ہے، کہ سمندر میں ایک مچھلی ہوتی ہے، اس کا نام ہے قریش. وہ مچھلی سمندر کے دوسرے جانوروں پر بھاری ہوتی ہے اور غالب ہوتی ہے. اور چونکہ یہ قبیلہ پورے عرب پر بھاری اور غالب تھا، اور پورے عرب پر اس کا رعب اور دبدبا تھا، اس وجہ سے اسے قریش کہا جاتا ہے. اور حدیث پاک میں بھی ہے، جس کا خلاصہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اللہ جل شانہ نے تمام انسانوں میں بنی اسماعیل کو پسند فرمایا، یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کو. پھر بنی اسماعیل میں سے اللہ جل شانہ نے قریش کو پسند فرمایا. پھر قریش میں سے اللہ جل شانہ نے بنی ہاشم کو پسند فرمایا. ہاشم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پردادا کا نام ہے. تو فرمایا کہ قریش میں سے بنی ہاشم کو پسند فرمایا، اور بنی ہاشم میں سے مجھے پسند فرمایا. تو اس اعتبار سے قبیلہ قریش کی عزت، ان کا رعب، ان کا دبدبا، ان کی ویلیو پورے عرب میں مشہور تھی، اس لیے ان کو قریش کہتے تھے. یہ قبیلہ پہلے تو الگ الگ جگہ پر پھیلا ہوا تھا پورے عرب میں، اور کچھ عرب سے باہر بھی تھے. سب سیدنا حضرت اسماعیل علیہ السلام کے اولاد میں تھے. چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک دادا جو آگے پیڑھی میں آتے ہیں، پانچویں چھٹے نمبر پر، جن کا نام ہے قصی. ان قصی نے اپنے پورے علاقے کو جو بکھرا ہوا تھا، ان سب کو بلا بلا کر سمجھا کر حرم کے آس پاس بسا دیا. مکہ مکرمہ اور حرم کے آس پاس یہ قبیلہ آ کر قصی کی محنت سے بسنے لگا. اور پھر
हरम के आसपास बस रहे थे तो, और थे भी ऐसे इतना हजरत इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से, इसलिए काबतुल्ला के जितने इंतजाम होते थे वो काबतुल्ला के इंतजाम इनके हाथ में थे, और उनमें भी फिर हर हर कबीले की खिदमतें बटी हुई थी। कबीले कुरैश में भी अलग अलग शाखें थी, बनु तमीम है, बनु हाशिम है, और इस तरह से बनु अदनान है, इस तरीके से बहुत सारी शाखें थी। उन सब की खिदमतें और इनकी जिम्मेदारियां भी लगी हुई थी, यहाँ तक के हज के मौके पर उस जमाने में भी लोग हज के लिए आते थे। हजरत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलाम के जमाने में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मेहनत से हज दोबारा शुरू हुआ था, फिर उनकी औलाद में भी और पूरी दुनिया के लोग काबतुल्ला के पास हज के लिए आते थे। इतना जरूर था कि तौर तरीके लोगों ने अपनी तरफ से भी दाखिल कर दिए थे और बिगड़ा हुआ एक तरीका बना दिया था हज का, लेकिन हज को जरूर आते थे। तो हज के मौसम में जो लोग हाजी आएंगे उन लोगों को जमजम पिलाने की खिदमत, ये कभी एक शाख को सुपुर्द हुई थी। आने वाले जो लोग हैं उनके तिजारती काफले लगेंगे, इन तिजारती काफलों का मैनेजमेंट इसकी जिम्मेदारी दी रखी थी। इस तरीके से बिल्कुल ऑर्गेनाइज ये कबीला था मक्का मुकर्रमा में, और ये सब रहते थे इधर हरम के आसपास। लेकिन मक्कतुल मुकर्रमा एक ऐसी जगह है, आज भी वैसी ही और सालों से वैसी चली आ रही है। कुरान करीम ने इसको विवादिन गैरी दी ज़रइन के नाम से याद किया है। जिस वक़्त सैयदना हज़रत इब्राहिम आला नबीना अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अपने बेटे यानी अपनी बीवी को और अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को छोड़ा वहां पर, तो उस वक़्त वो बिल्कुल बंजर जमीन और चटियल मैदान था, उसके अलावा कुछ भी नहीं। वहां पर न पानी, न किसी किस्म की खेती और न और कोई सोर्स, ऐसी ही जमीन, पथरीली और पहाड़ी इलाका। तो मक्का वैसा ही था, तो यहाँ पर इनकम के सोर्स कहाँ से हो सकते थे। सब लोगों को बुला तो दिया कुसई बिन किलाब ने कि भाई सारे लोग यहाँ आ जाओ, हम काबा के मुतवल्ली हैं, हमें हमारे बाप दादाओं की तरफ से ये चीज मिली हुई, हम इनकी खिदमत करेंगे। लेकिन खाए पिए क्या, तो इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो परदादा है, जो आपके परदादा हाशिम जिनका नाम है, इन्होंने फिर उस वक़्त उनका ये जो माशी मसला और उनका इकोनॉमिक का जो मसला था, इसको हल करने के लिए तिजारत की एक ज़बरदस्त तरतीब बनाई कि ये तिजारत करेंगे। और तिजारत के लिए भी वहाँ इतना ज़्यादा कोई तिजारत का निज़ाम नहीं था, इसलिए ये जाएंगे दूसरे मुल्कों में, वहाँ तिजारत का यहाँ से जो कुछ है वो सामान ले जाएंगे, वहाँ से चीज़ें लाकर यहाँ बेचेंगे, जिसको हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट कह सकते हैं आज के ज़माने में। तो उसकी ज़बरदस्त तरतीब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के दादा हज़रत हाशिम ने उस ज़माने में ये चीज़ बनाई और एक एक्सपोर्ट इम्पोर्ट का बड़ा बिजनेस शुरू किया। लेकिन उसके लिए कैपिटल चाहिए, तो कैपिटल के लिए उन्होंने तरतीब बनाई कि आसपास के जो दूसरे लोग थे उन लोगों के पास से रकम, चाहे उन्होंने मजदूरी के जरिए हासिल की हुई है, फिर मक्के के अलावा जो दूसरे शहर थे, ताइफ है, मदीना जो यसरिब के नाम से मशहूर था, और उसके आसपास के जो इलाके थे वहाँ तो खजूर वगैरह के बागात होते थे और अंगूर के बागात होते थे, तो वहाँ पर जो पैसा जो खेती के जरिए से निकलता था उसको और ज़्यादा इन्वेस्ट करने के लिए और एक्सपोर्ट इम्पोर्ट के बिजनेस में लगाने के लिए हाशिम ने एक तरतीब बनाई और लोगों का सरमाया लेकर फिर तो उसको तिजारत में लगाया। लोगों को इस तिजारत में फ़ायदा इसलिए नज़र आता था कि कबीले कुरैश वैसे भी पूरे अरब में और पूरे इलाके पर इनका दबदबा और रौब था, और दूसरे एतबार से ये काबा के मुतवल्ली थे, काबा के मुतवल्ली के हैसियत से सारे इलाके में उनकी एक इज्जत थी, उनकी एक अजमत थी। फिर एक वाकया हाथियों के लश्कर के ख़त्म होने का पेश आया था, जिसको देखकर इनकी धाक पूरे इलाके में बैठ गई थी, यहाँ तक के इधर मुल्क शाम और इधर हिंदुस्तान तक और उधर यमन तक, हर जगह पर उनकी एक अजमत और इनका एक दबदबा बैठा हुआ था, कोई भी इनके काफिले को लूटने की नीयत भी नहीं कर सकता था।
इसलिए कि लोगों को पता था कि ये तो अल्लाह के खास लोग हैं, अल्लाह के घर के रखवाले हैं, इनकी आसमानों से मदद होती है। जो लोग इनके खिलाफ आंखें उठाते हैं वो मलिया मेंट हो जाते हैं। ये बात इलाकों भर में मशहूर थी, इसलिए बड़े बड़े तिजारत के काफले, यहाँ तक के 2,000 ऊंट सामान से लदे हुए, इनके 40-50 लोग सिर्फ उस काफले को ले जाते और लाते, जिसमें पूरे इलाके के लोगों का कैपिटल और सरमाया लगा हुआ होता था। इस तरीके से बड़े तिजारतें करते थे। और फिर जब सारे मक्के के लोगों का पैसा लगा हुआ है और ये जा रहे हैं, सर्दियों के जमाने में जा रहे हैं इधर यमन में, क्योंकि यमन गर्म इलाका है, तो वहाँ जाकर गर्मी भी मिल जाती थी और वहाँ तिजारत भी हो जाती थी। और जब मक्के में गर्मियों का जमान आता था तो ये लोग चले जाते थे मुल्क शाम, क्योंकि वो ठंडा इलाका है, वहाँ जाकर तिजारत करते थे। इस तरह से सामान की हेरा फेरी और उसमें जो मुनाफा मिलता था उसमें कबीले कुरैश का अपना भी फायदा होता था, जिन लोगों के पैसे लिए थे उन लोगों को डिविडेंड तकसीम होता था। इस तरीके से साल भर की इनकी इकोनॉमी इस तिजारती काफिले और सफर पर रुकी हुई थी। अल्लाह जल्ल शानुहु ने इस चीज को इस सूरत में खास तौर से जिक्र किया है और फरमाया लईलाफ कुरैश, चूंकि कबीले कुरैश और कुरैश के लोग आदि हो गए हैं। किस चीज के आदि हो गए हैं? ईलाफहिम रिहलतश्शिताई वस्सईफ, कि ये गर्मियों और सर्दियों के सफर के आदि हो गए। गर्मियों में ये चले जाते थे मुल्क शाम, ठंडा इलाका था, और सर्दियों में ये चले जाते थे यमन, गर्म इलाका था। कुछ काफले इधर हिंदुस्तान तक भी आते थे। फलियाबुदू रब हादल बैत, बस इसलिए उन्हें चाहिए कि वो इस घर के रब की इबादत करें। अल्लज़ी अतअमहुम मिन जुअ, जिस रब ने उन्हें भूख के हालत में खिलाया। वआमनहुम मिन खौफ, और उस रब ने उन्हें खौफ से नजात दी और अमन और शांति बख्शी। ये सूरत बाक के अंदर अल्लाह जल्ल शानुहु ने कबीले कुरैश के लिए खास तौर से तीन इनामात का जिक्र फरमाए। तीन इनामात, पहले नंबर पर कि अल्लाह जल्ल शानुहु ने उन लोगों के लिए तिजारत के सफर सारे आसान कर दिए, सारे तिजारत के सफर। इसी वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने भी अपने इब्तिदाई दौर में, जबकि आप अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक सिर्फ 12 साल थी, 12 साल की उम्र में आप अलैहिस्सलाम ने तिजारत का सफर किया है पार्टनरशिप के बेस पर। जैसा कबीले कुरैश की आदत थी कि पार्टनरशिप पर, जिसको हम स्लीपिंग पार्टनरशिप कहते हैं, कि लोगों के पैसे लेकर वो खुद मेहनत करते थे और फिर पार्टनरशिप के बेस पर प्रॉफिट और डिविडेंड तकसीम होते थे, खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस तरीके से माल लेकर तिजारत की है और फिर प्रॉफिट तकसीम किया है। खैर, तो ये इनके लिए तिजारती सफर आसान कर दिए, इलाके भर में इनकी इज्जत कर दी, और इलाके भर में लूट मार और दूसरे जो रुकावटें आती है एक तिजारती सफर और काफले को, वो सारे रुकावटें इनके लिए ख़त्म कर दी। एक एहसान ये किया। दूसरा एहसान अल्लाह जल्ला शानो ने खास तौर से फरमाया कि इनको भूख की हालत में खिलाया। मक्कतुल मुकर्रमा की हालत ऐसी थी कि वहाँ पर कोई चीज़ उग भी नहीं सकती थी और कोई पानी नहीं था, तो कोई कारखाने, कोई फैक्ट्री आया, इस किस्म की कोई चीज़ नहीं चल सकती थी। लेकिन चूंकि सैयदना हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब यहाँ अल्लाह का घर काबतुल्ला बनाया, उस वक़्त उन्होंने दुआएं फरमाई थी, उस दुआओं के नतीजे में अल्लाह जल्ल शानुहु ने ज़बरदस्त तरतीब बनाई हुई थी कि दुनिया भर से अच्छी चीज़ें वहाँ पहुँचती थी। उस ज़माने में भी ये जिसको हम वेस्ट कहते हैं और जिसको हम ईस्ट कहते हैं, ईस्ट और वेस्ट के जरिए जितने तिजारती सफ़र होते थे यूरोप के मुल्कों की तरफ, और इस तरफ ये जिसको हम ईस्ट कहते हैं, मशरिक कहते हैं, तो उसके बीच में ये अरब का इलाका, ये दोनों के तिजारती सफ़र के लिए मिडल का काम करता था, जिसकी वजह से सारी दुनिया की से अच्छी चीज़ सैयदना हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ के सदक़े में मक्कतुल मुकर्रमा में पहुँचती थी। तो इस तरीके से, हालांकि इलाका ऐसा नहीं था कि इसकी इकोनॉमी कोई अच्छी हो, लेकिन फिर भी अल्लाह जल्ल शानुहु ने उन लोगों को कभी भूखे नहीं मरने दिया, हर जगह से खाना उन तक पहुंचता चला गया। फिर
उनको अल्लाह जल्ल शानहु ने खौफ में अमन दिया। जिस इलाके में इकोनॉमी कमजोर होती है और लोगों को रोजी रोटियां नहीं मिलती और खेती भी नहीं है, पानी भी नहीं है और फिर कोई हुकूमत भी नहीं है, वहां पर कोई बादशाही और इस किस्म की कोई डेमोक्रेसी ऐसी कोई हुकूमत नहीं थी, बस लोग आपस में कबीले के एतबार से रहते थे, कभी कभी खाना जंगी हो जाती थी, कभी कभी लोग एक दूसरे पर जुल्म कर जाते थे, लेकिन अल्लाह जल्ल शानहु ने उन लोगों में ये कबीले कुरैश को एक इज्जत और एक रौब और दबदबा दिया था, जिसकी वजह से लोग कबीले कुरैश के पास आते थे अपने छोटे बड़े झगड़े लेकर सॉल्व कराने के लिए। इस एतबार से एक थोड़ा बहुत अमन कायम कर दिया था। तो कोई हुकूमत नहीं थी अमन कायम करने वाली, उसके बावजूद अमन, कोई इकोनॉमी और इनकम का कोई सोर्स नहीं है, उसके बावजूद अच्छे से अच्छा खाना, और इसके साथ साथ पूरे इलाके में और आसपास के मुल्कों तक में इज्जत। ये तीन बड़े बड़े एहसान अल्लाह जल्ल शानहू याद दिलाकर इन लोगों को फरमा रहे हैं, फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत। इन एहसानात का नतीजा ये होना चाहिए कि तुम सिर्फ इस घर के रब यानी अल्लाह जल्ल शानहू की इबादत करो, उसकी इताअत करो। अब ये सूरत हम लोगों को भी इसी तरीके से एक पैगाम दे रही है कि जिस तरीके से आज हम जी रहे हैं कि अल्लाह जल्ल शानहू की तरफ से बेशुमार किस्म के खाने हमारे लिए मुहैया है और हर किस्म की सहूलियात, कपड़े ओढ़ने के एतबार से, रहने सहने के एतबार से, खाने पीने के एतबार से, फिर बाहर जाकर देखो तो तिजारत के ज़राए और इनकम के सोर्सेस, और फिर पूरे मुल्क के एतबार से देखो तो एक किस्म का अमन, चैन, सुकून और शांति, ये सब अल्लाह जल्ल शानहू ने इसलिए दिया है कि हम अल्लाह जल्ल शानहू की सही तौर पर इबादत कर सकें। अगर हम इन्हीं असबाब में लगकर अपने रब को भूल जाते हैं तो फिर ये खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारने के बराबर है। इसलिए इस सूरत पे हमें भी ये पैगाम दिया जा रहा है कि जो रब तुम्हें भूख की हालत में खिला रहा है, जिस रब ने तुम्हें अमन दे रखा है कि तुम रात को सुकून के साथ सो रहे हो, तुम जब बाहर जा रहे हो कारोबार के लिए, सफर के लिए, तो तुम्हारे घर वाले मुतमईन होते हैं कि शाम को ये वापस चले आएंगे, इस किस्म का जो अमन और चैन दे रखा है, इसका सिला यह है कि तुम रब के अहकाम को अपनी जिंदगी में भी उतारो और रब के अहकाम को जहां तक हो सकता है अपनी सामूहिक जिंदगी में और अपनी व्यक्तिगत जिंदगी में इसको लागू करने की कोशिश करें। यही सूरत का पैगाम है और यही सूरत का मकसद है। अल्लाह जल्ल शानहू हमें सही समझ और अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाहु अन्ना मुहम्मदन व सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम।